बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के करम और शुक्र के साथ नई रेसिपी के साथ हाज़िर। रेसिपी जो मैं बना रही हूँ वो है चिकन भिंडी। चिकन भिंडी सबसे पहले मैंने हाफ़ के जी भिंडी ली, उसके बाद हाफ़ के जी मैंने चिकन ली। इसके लिए मैंने इसमें 2 चम्मच पलव इमली का लिया, 2 चम्मच ग्राइंड की हुई सब्ज़ मिर्च और 4 अदद टमाटर मैंने ग्राइंड किए हुए हैं, 3 अदद मैंने प्याज काटी है। उसके बाद इसके स्पाइसेस हैं, 1 चम्मच नमक है, 2 चम्मच अदरक लहसुन, 1 चम्मच काली मिर्च और 1 चम्मच धनिया और हाफ चम्मच हल्दी का और हाफ चम्मच लाल मिर्च का है। इन सारी चीज़ों को हम तरतीब से रेसिपी में डालते जाएंगे। ये 3 चम्मच मैंने ऑयल के लिए। ऑयल को हम थोड़ी देर गर्म करेंगे। ऑयल गर्म हो गया, अब इसमें हम भिंडियाँ डालेंगे। भिंडियों को हम थोड़ी देर फ्राई करेंगे। भिंडियों को थोड़ी देर हिलाएं ताकि अच्छे से फ्राई हो जाएं। ये देखिए भिंडियाँ कितनी अच्छी सी फ्राई हो रही हैं। ये भिंडियाँ फ्राई हो गई हैं, अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये मैंने प्लेट में निकाली भिंडियाँ। अब इसी करने के बाद जो ऑयल बचा था उसमें हमने प्याज डाली है। अब इसको फ्राई करेंगे 1 मिनट के लिए। प्याज हमारी 1 मिनट पकने के बाद ऐसी हो गई है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा 2 चम्मच। इसको भी 1 मिनट हलाएं इसके अंदर प्याज के। अदरक और लहसुन को हिलाएं ज़रा। उसके बाद हमने चिकन डाल दिए। चिकन को भी हिलाते जाएं। जैसे ही चिकन का कलर चेंज होगा उसके बाद हम स्पाइसेस डालेंगे। चिकन का रंग चेंज हो गया। अब मैं इसमें मैंने इसमें टमाटर का पेस्ट डाल दिया ताकि हमारी चिकन इसमें अच्छी तरह से गल जाए। इसमें हम थोड़ी देर इसको पकाएंगे। जैसे ही ये पक जाएगी तो इसमें हम दूसरी चीज़ें भी डाल लेंगे। चिकन पक रही है अभी हमारी। अब मैंने इसमें 2 चम्मच दही के डाल दिए। ये भी इसको मिक्स करने साथ मैंने इसमें 1 कप पानी डाला है ताकि चिकन अच्छी तरह गल जाए। अब इसको हम ढक के रख देंगे ताकि जो मैंने प्याज डाली थी वो भी अच्छी तरह से इसके पानी के साथ गल जाए। ढक्कन हमने उठा दिया। अब इसमें हम 1 चम्मच नमक, लाल मिर्च हाफ चम्मच, हल्दी हाफ चम्मच, सूखा धनिया भुना हुआ 1 चम्मच, भुना हुआ जीरा 1 चम्मच। इन मसालों को हम इसके साथ मिक्स करेंगे और इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। जैसे इसका पानी खुश्क होगा फिर हम इसमें भिंडियों को ऐड करेंगे। जब हमारी चिकन तकरीबन इसको हम 3-4 मिनट और पकाएंगे। जब चिकन घी छोड़ देगी चिकन हमारी तैयार हो गई है।
चिकन तकरीबन तैयार हो गया। अब मैं इसमें भिंडियों को ऐड करूँगी। ये भिंडियाँ डाल दी मैंने। इसको चिकन के साथ मिक्स करेंगे। खाने में भी जो बड़ी टेस्टी हैं। अब मैंने ये मिर्चें 2-4 अदद ग्राइंड की थी वो डाली मैंने। और ये इमली का पल्प डाला है। अब इसको हम मज़ीद 3-4 मिनट और पकाएंगे। भिंडी हमारी अच्छे से तैयार हो जाएगी। जैसे ही इनके ऊपर ऑयल आ जाएगा तो फिर हम इसको प्लेट में डिश आउट करेंगे। ये तकरीबन अब इसमें मैंने 1 चम्मच मसाला डाला है गरम। अब इसको थोड़ी देर और हिलाएं ताकि मसाला इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये हमारी चिकन अच्छे से तैयार हो गई है। देखिए कितना प्यारा कलर आया इस पे। इसको हम डिश आउट कर दिया। भिंडियों को डिश आउट किया मैंने। इसके बाद हम भिंडियों के साथ कद्दू का रायता बनाएंगे। कद्दू के रायते की रेसिपी देखते हैं क्या है। ये मैंने 1 पाव दही लिया और हाफ कप मैंने दूध का लिया। वो दूध मैं इसलिए डालूंगी कि दही थोड़ा सा खट्टा था, इसलिए मैंने इसमें हाफ कप दूध लिया इसके लिए। उसके साथ मैंने 1 प्लेट में सब्ज़ धनिया, काली मिर्च, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला हाफ चम्मच लिया। उसके साथ मैंने प्याज लिया 1 अदद टमाटर लिया। ये कद्दू मैंने बाल के रखा हुआ है। 2 चम्मच इमली के पल्प के हैं और साथ ये भिंडी का सालन जो हमने तैयार किया था वो है। अब हम मैंने कद्दू लिया जिसको मैंने बॉईल कर लिया। उसके बाद मैंने 2 सब्ज़ मिर्चें ली थी जिसको मैंने ग्राइंड किया। अब इस सारी चीज़ों को हम दही के साथ मिक्स करते हैं। सबसे पहले मैंने दूध डाला, फिर ये दूध को मिक्स करें साथ। उसके बाद ये सब्ज़ मिर्चों का पल्प डालेंगे और ये मैंने कद्दू डाल दिया। ये साथ प्याज और टमाटर ऐड करेंगे। अब स्पाइसेस डाल लेंगे। ये हरा धनिया, ये ब्लैक पेपर है, जीरा पाउडर है, सब्ज़ मिर्ची हैं 2, ये गरम मसाला है 1 चम्मच और ये धनिया है 1 चम्मच। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। रायता हमारा तैयार हो गया। बहुत ही मज़े का बना है। आप बनाएंगे, खाएंगे तो आपको पता चलेगा कि कितना मज़ेदार बना है। अब मैंने चिकन और भिंडी और साथ रायते को फाइनल टच दे दिया। ज़रूर ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।